अस्सलामुअलैकुम। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज मैं आपको लाहौर फ्रूट मंडी की जो सबसे फेमस चनों की दुकान है सलीम बहु सलीम चने मटन चने, मैं उसकी शॉप का आज आपको विज़िट करवा रहा हूँ। आप पीछे देख रहे हैं। यहाँ पर आने के लिए आपको आज़ादी चौक जब आप क्रॉस करेंगे, आगे मेट्रो आता है, मेट्रो से यू टर्न लेकर आप टिम्बर मार्केट जो रोड है वहाँ पर आएंगे। आगे से बिल्कुल सीधा चलते आएंगे तो लास्ट पे आपको मदनी रोड मिलेगा। मदनी रोड के ऊपर लाहौर फ्रूट मंडी के पास बहु सलीम की चनों की दुकान है।